वापस नहीं आई। Excuse me? Yes, What is time now? 2 o'clock. Excuse me? Yes, क्या हम पहले कभी मिले? no, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि हम पहले कभी मिले। no, मुझे तो याद नहीं आ रहा है। क्या आपका नाम जेनी है? हाँ, पर आपको कैसे पता? अरे हम बचपन के फ्रेंड्स, स्कूल फ्रेंड्स, साथ में पढ़ते थे, लिखते थे। अभी हमारे और फ्रेंड्स थे, गणेश, पूजा, असद। हाँ, पर आपका नाम क्या है? मैं चार्ल्स हूँ, चार्ल्स। ओह, हाय चार्ल्स। हाय, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मुझे भी। और बताओ कैसे हो? मैं तो बहुत अच्छा हूँ, लेकिन आप कैसे हो? मैं भी बहुत अच्छी हूँ। क्या आप बाकी फ्रेंड से कांटेक्ट में हैं? उनसे मैं टच में तो नहीं हूँ, लेकिन उनका कॉन्टैक्ट नंबर है मेरे पास। That's great. मैं उनको कॉल करके इन्फॉर्म करता हूँ Okay, कि संडे के दिन मिलने के लिए okay, हम सब मिलकर एक पार्टी रखेंगे, okay, हम सब मिलने की खुशी में। okay. तो पार्टी मॉर्निंग में? नहीं, मॉर्निंग में मैं थोड़ी बिजी हूँ, इवनिंग में रखेंगे हम पार्टी। ओके। ओके, बाय, मैं निकलती, मेरी बस है। ओ बाय। Party on Sunday evening. कि यार मजा आ रहा है ना, इतने सालों बाद कभी शहर जा रहे हो अपन। हाँ यार। अरे यार, मैं अपने दोस्तों से इतने सालों बाद मिलूंगा। टिंग टोंग। हाय जसप्रीत। हाय गणेश। हाय गणेश। हाय उसना। हाँ यार गणेश, कैसा है तू? बहुत अच्छा हो। ओ हाय यार गणेश, हाउ आर यू? आई एम फाइन। हेलो गणेश। हाय पूजा। हेलो गणेश, हाउ आर यू? आई एम फाइन। वाह यार गणेश, कितना अच्छा घर बना लिया है तूने। हाँ यार गणेश, बड़ा आदमी हो गया, इसलिए बड़ा शानदार घर बना लिया है। थैंक यू। थैंक यू। अरे यार गणेश, हम इतने सालों बाद मिल रहे हैं, कैसा है यार तू? बहुत अच्छा हूँ। गणेश, आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। और मुझे भी। मैं अपने रब का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि हम सब फ्रेंड्स इतने सालों बाद मिले। हमें जेनी और चार्ल्स का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। थैंक यू। वेलकम। आप सब लोग बैठिए, मैं भी आता हूँ। पूजा, क्या आप मेरी हेल्प करोगी? यस श्योर। स्नैक्स में क्या मंगाया? ओह, ये मंगाया। क्या इन लोग को ये पसंद आएगा? हाँ। हाँ, पर तुम ऐसे क्यों पूछ रही हो? बस ऐसे ही। क्या तुम सच में सबसे मिलकर खुश हो? बस यार, इतने सालों बाद मिले तो कुछ तो होगा ही ना। हाँ, पर गणेश, तुम्हें तो पता है ना, आजकल मजहब के नाम से कितने झगड़े हो रहे हैं। हाँ, मुझे पता है, मगर तुम मुझसे क्यों बोल रही हो? क्योंकि हम सब फ्रेंड्स भी अलग अलग मजहब के हैं और मुझे नहीं लगता कि ये दोस्ती आगे बढ़ानी चाहिए। तुम पागल तो नहीं हो गई हो पूजा? वो मेरे बचपन के फ्रेंड्स हैं। ट्राई टू अंडरस्टैंड गणेश। स्टॉप इट पूजा। क्या हुआ यार गणेश, इतना गुस्से में क्यों है तू? अरे यार, इसका तो छोड़ा, छोटी मोटी बात पर ऐसा ही मुंह बना लेता है। इसके मुंह पे कभी भी 12 ही बजे रहते। नहीं यार, ये कुछ प्रॉब्लम में लग रहा है। बताना यार गणेश, क्या प्रॉब्लम है? आप मुसलमान हैं, पंजाबी हो बोल के आप सोचे? चार सब क्रिश्चियन है, हिंदू बोल के आप सोचे? पूजा मोह अलग करना चाहते? What? क्या यार, ये 10 साल बाद मिले, ये हिंदू या मुस्लिम क्या लगा रखा बेटा यार पूजा ने? गणेश यार, हमें पूजा से ये उम्मीद नहीं थी। गणेश, हमें जाना चाहिए। हम भी जा रहे हैं गणेश, सॉरी। सॉरी यार गणेश। स्टॉप इट यार, कहाँ जा रहे हो? गणेश ने हमें सब बता दिया है पूजा। क्या बताया? वो तो मजाक था। चलो बैठ के बात करते हैं। अब क्या बैठते हैं पूजा? चलो चलो बैठ के बात करते हैं। सिट सिट। गणेश, आप ठहरे क्यों हैं? बैठिए। पूजा, मुझे मजाक में सच लग रहा है। जेनी, आप
थैंक यू वेरी गुड पूजा। हम ये दोस्ती मजहब को देखकर नहीं किया है, हमने तो ये दोस्ती दिल से किया है। और हम सब तो दिल से इंडियन से। वेट करो फ्रेंड्स, मैं अभी आती हूँ। थैंक यू। वाओ नाइस। वाओ सो ब्यूटीफुल। वाओ नाइस। शुक्रिया, कोई बात नहीं। वाओ ब्यूटीफुल, शुक्रिया। थैंक यू गणेश। वेलकम। गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारे देश की पहचान है, यहाँ पर अलग अलग मज़हब के लोग रहते हैं, कई अलग अलग जुबानें बोलने वाले रहते हैं। हम सब अलग अलग गॉड्स को मानते हैं, लेकिन इतना सब कुछ अलग अलग होने के बावजूद हम सब साथ रहते हैं और साथ खाते हैं, हर फेस्टिवल साथ सेलिब्रेट करते हैं, फिर चाहो वो कोई भी रिलीजन का फेस्टिवल हो। पर कुछ लोग हमारे देश की पहचान बदलना चाहते हैं। वो लोग चाहे जितनी कोशिश करें, हमें अलग नहीं कर सकते। हम हमेशा साथ हैं और साथ रहेंगे। We are Indians. Yes, yes, yes. Pahadi performing the Unwanted test. Just not going to use the mic. There was Aftab, Aisha, Majid, Aksha, Samia, Aziz, Nasreen, Zubair, Rahim and Aziz Khan. Thank you.